रेलवे में नौकरी लगाने का झांसा देकर 9 लाख रुपए की ठगी करने के एक आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार किया। थाना प्रभारी गणपत राम ने बताया कि आरोपी सुरेश चाहर पुत्र महावीर सिंह जाति जाट निवासी रामनगर थाना का गारोलहाल गुरु गोविंद नगर उखरा रोड राजपुर चुंगी आगरा को गिरफ्तार किया है। उन्होंने बताया देवी सिंह पुत्र प्रभाती जाति मीना निवासी ग्राम शाहपुरा थाना डीग ने थाने में इस आशय की रिपोर्ट दर्ज कराई है कि प्रार्थी का लड़का जयप्रकाश पढ़ा लिखा होने के कारण अपनी नौकरी के लिए जगह जगह फॉर्म भर रहा था। 10 फरवरी को सुरेश व उसका लड़का शिवा निवासी गुरु नानक आगरा किशोर निवासी मालीपुरा डी के साथ नगर रोड चौटाला होटल पर बैठकर खाना खा रहे थे। प्रार्थी किसी कार्य से नवल पहलवान से मिलने होटल पर गया तो सुरेश चाहर व उसके लड़के ने बातचीत की तो सुरेश ने कहा कि रेलवे में विजिलेंस इंस्पेक्टर राणा जो ग्वालियर में लगा हुआ है, इससे अच्छी जान पहचान है तथा दिल्ली में जो रेलवे मजिस्ट्रेट है वह हमारा बहनोई है जो कि नौकरी लगाता है। हम तुम्हारी नौकरी लगवा देंगे। तुम्हें करीब 10 लाख रुपए देने होंगे, जिसमें हमारा उनसे 90 लाख देने का सौदा हुआ। इस दौरान 4 लाख रुपए मेडिकल कराने के नाम पर माह अप्रैल में नवल पहलवान व अन्य लोगों के सामने सुरेश व उसके लड़के शिवा ने एंठ लिया। आरोपी ने कहा कि हम तुम्हारे बेटे जयप्रकाश को रेलवे में भर्ती हेतु मेडिकल में पास करा लिया है, अब उसका शीघ्र पोस्टिंग करा देंगे। इसके बाद उन्होंने कथित रेलवे मजिस्ट्रेट विजिलेंस इंस्पेक्टर राणा को 5 लाख रुपए देने को कहा। रिपोर्टकर्ता ने 5 लाख रुपए 1 जुलाई 2019 को सुरेश व उसके लड़के शिवा तथा तोमर और राणा जिनका में पूरा नाम नहीं जानता को अपने ग्राम शाहपुरा में दे दिए तथा इसके कुछ ही दिनों बाद उन्होंने मेरे लड़के का जॉइनिंग लेटर, जिस पर मेरा पुत्र नौकरी करने उड़ीसा गया तो सारे कागजात फर्जी निकले, जिस पर मैंने सुरेश चाहर से पैसे मांगे तो वह गुमराह करने लगा और मुझे और मेरे पुत्र को जान से मारने और झूठे केस में फंसाने की धमकी दे रहा है, जिस पर पुलिस ने उक्त आरोपी को गिरफ्तार कर लिया।